हाँ मैं ये कह रही थी कि भूख लग जाएगी। वो रुका है नहीं आए इधर डाल दो इधर डाल दो। तुम इधर बना लो, इधर डाल दीजिए, मैं बना रहा हूँ, आप आ रही हो क्या? इधर देखिए, इधर देखें। हाँ वो भी क्या करें, यहाँ भी खड़ी कर देते, मैं हमारा बेटा आ जाती। सही है, देखो बर्फ देखिए सर, गिरती भी जो गिर रही है ना, ये नहीं आ रही है, ये चीज आती ही नहीं है। ये भी कम आ रही है ना। हाँ। जब ज्यादा किस कदर ऊंचे ऊंचे बर्फ के पहाड़ बन गए। ये देखें, हाँ ये रहे, यहाँ इतनी कैसे हो गई जमा? नहीं वो सफाई करके चढ़ाए हैं ना इन्होंने। हाँ अबे बड़ा रश है इसमें, बहुत रश है। सैटरडे है ना, लोग ग्रोसरी करने आएंगे। इसको देख रहा था रोड क्रॉस करेंगे क्या करेंगे। तेज हो रही है आज हाँ तेज होती आ रही है। सामने बर्फ की उधर से जाऊंगा नहीं मैं, वो उड़ेंगे नहीं कबूतर, ये गड़बड़ करते हैं, उड़ते नहीं है। बर्फ के साथ वो कबूतर भी दुबके बैठे हुए हैं। वो ठंड है। हाँ ऐसे ही बैठे यहाँ खड़े हैं, यहाँ इंतजार में बैठे हैं, कोई कुछ डाले। यहाँ पिक्चर बना दो एक। ग्लासेस निकाल, नहीं ग्लासेस तो नहीं निकाल।
फिर आइएगा। हाँ अच्छा तो इसमें देने आएगा क्या जाइए ये जमा हो गई और आज पूरी और हमको आगे जाने थोड़ा रोक दो हम तो जाके तो वापस वो घर के ऊपर कैसे रखी हुई है बर्फ? वो रखी पहाड़ बन गए। अच्छा शायद हाँ बर्फ वो सफाई कर रहे हैं, वो सफाई कर रहे हैं घर की वाइपर से। वो फिर वो सीलन बढ़ जाएगी ना और हो जाएगी फिर। गाड़ियाँ धसी खड़ी हैं। नहीं भाई क्यों ज्यादा चले आओ चलो आप मेरे को जाइए वो रुको है नहीं आई इधर डालो इधर डालो तुम इधर बना लो इधर बना लो आप आ क्या तो घर चलिए इधर देखिए इधर देखिए अभी निकलते थे आगे आ जाओ इधर आइए ना डालने रखे तुम निकल गया इधर आके डाल दो नहीं इधर देखो क्या हो रहा है ये तवा कर रही है बर्फ को तवा तवा क्या चले हाँ चलो इधर नहीं इधर यहाँ यहाँ आ जाइए हाँ यहाँ चले लेकिन संभाल के जाइएगा ये तो बहुत ज्यादा हो गई और हो ही रही है अब संभाल के आइएगा कहीं ऐसा ना कोई बिचल तो वहीं पे चलो आ जाइए हाथ पकड़ के बाहर निकाल दीजिए चलो देखें क्या करके आएंगे स्नो में खेल के बर्फ को तबाह किया ये हमारी गाड़ी है और इसमें फैल गई इसके ऊपर ये साफ करो ना ये आगे करना तो कुछ बन जाएगी
इधर देखो, जल्दी करो, बैठो गाड़ी में। ये रहने दो, घर पे कर लेंगे। सिर्फ शीशा करो बस, और निकलो फौरन। इरशाद इधर देखिए क्या कर रहे हैं आप लोग। इसमें मैं देखने आए इधर क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। इतनी जमा हो गई और आज हो रही है और ज़्यादा। हम थोड़ा आगे जाके वापस आ रहे हैं। थोड़ा वेट नहीं करो। अल्लाह, ये तो गलत हो गया। ओह ये तो टूट गया था, ये कैसे लगाएंगे? छोड़ दे। जेब में रख लो। हाँ रुको। अल्लाह बेचारे। ये क्यों उड़ रहे? वीडियो अच्छी आ रही है, गिर बहुत रही है इसमें। चेहरे पे भी गिर रही है। चल मुझे दे दो, मैं तुम्हारी भी